और कुछ इस तरीके से 2 से 3 नोड एरिया को मिट्टी में दबा देंगे और इसके ग्रो होने तक वेट करेंगे। उस दौरान में मतलब जब कटिंग लगाते हैं उस बीच में हम इनमें कोई भी फर्टिलाइजर वगैरह नहीं देंगे, क्योंकि कटिंग अभी ग्रो हो रही होती है। जब तक उसमें हमें ग्रोथ नजर ना आ जाए तब तक उसमें कोई सा भी फर्टिलाइजर नहीं देना चाहिए। हमारे मिट्टी में पहले से ही हमने वर्मी कंपोस्ट मिला रखी है, तो इसके लिए इसे किसी भी फर्टिलाइजर की जरूरत नहीं है। और मिट्टी बहुत ज्यादा गीली है तो मिट्टी को भी इसमें पानी देने की भी जरूरत नहीं है। तो बस अच्छे से मिट्टी को दबा दें ताकि रूट में हवा ना लगे।